रिजवान मर्चेंट आ रहे हैं इस वक्त बचाव पक्ष के वकील, बचाव पक्ष के वकील रिजवान मर्चेंट पहुंच रहे हैं मीनाक्षी। जैसे ही वो मीडिया से मुखातिब होते हैं हम बात करेंगे, लेकिन उन्होंने जो दलीलें दी थी वो कहीं ना कहीं राजेश आप आगे बढ़े, कहीं ना कहीं उसे कोर्ट में माना है। और रिजवान मर्चेंट इस वक्त यहां पर बताते हैं 11 दिन के बाद नवनीत राणा, रवि राणा जेल से बाहर आएंगे। आप सुनिए रिजवान मर्चेंट। जस्टिस प्रिवेल्स। The bail application of both Ravi Rana and his wife Navneet Kaur Rana has been allowed by the court. They have been directed to be released on bail in the sum of ₹50,000 with one or more sureties of like amount. There are certain conditions which have been imposed by the court. Number one condition is that they shall cooperate with investigation by making their attendance available to the police station. Police station is directed that whenever you require their attendance, you should issue a notice in advance of 24 hours, which can be delivered to them at either personally or through their mobile or through advocate. And the other condition is that they shall not tamper, they shall not hamper. One very important condition is, which you people should also adhere to, that they are not supposed to address the press on any subject matter which is under investigation of this particular case. So that is one, let me finish first. That is one particular condition which they have to adhere to and you people also have to adhere to. So no question should be asked to them with regard to this particular case. The court has also directed that no hampering, no tampering, and if there is any case of hampering or tampering which is reported with evidence, obviously, then there is a likelihood of the bail being cancelled. These are, see, operative part of the order has been announced. What are the reasons for granting bail? I have not yet been released by the court. Once those orders are released, then I can address you as to what is the ground of 124A and what is the ground of 153. See, filing of a counter complaint is not something which I will decide. That is for the clients to decide what complaint, what proceedings. I will not be able to come in right now. Once I get instructions from my clients, we'll follow it up. So will they be out of the jail today? Will they be going home? Bail application Navneet Kaur Rana aur unke husband Ravi Rana ki court ne allow kar di hai. Kuch conditions unhone impose kiye hai ki aap investigation aur interrogation ke andar cooperate karoge. Police ko bhi direction hai ki 24 ghante ke liye 24 ghante ke aage unko notice issue karni hai, ya to personally ya to unke mobile ke upar, aur condition ke hisab se unko attend karna hoga, cooperate karna hoga investigation ke liye. और दूसरा डायरेक्शन है कि नो हैम्परिंग, नो टैम्परिंग ऑफ एविडेंस। और दूसरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंडीशन जो उन पर भी इम्पोज है और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी फॉलो करना, कि इस केस के सिलसिले में नाइदर ऑफ द एक्यूज्ड उनको किसी किस्म का प्रेस का, मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया किसी किस्म का इंटरव्यू नहीं देना है। ऑपरेटिव पार्ट बेल ऑर्डर का रिलीज हो चुका है, द ग्राउंड्स अभी तक रिलीज नहीं हुए है। टाइप होगा, साइन होगा, कॉपी जब मिलेगी तो मैं आपको बता सकता हूं कि कौन से ग्राउंड्स की बुनियाद के ऊपर कोर्ट ने बेल एप्लीकेशन अलाउ की है। आई डिडंट हियर। उम्मीद है आज शाम तक रिलीज हो जाएंगे। 2 बजे तक रिलीज अपने जो कोर्ट का ऑपरेटिव पार्ट है, वो ऑपरेटिव पार्ट मिलने के ऊपर श्योरिटी की कंडीशन, जो कैश डिपॉजिट की एप्लीकेशन है वो कंप्लाई करेंगे, तो उम्मीद है कि शाम तक बाहर आ जाना चाहिए। क्या उनको मुंबई से बाहर जाने की अनुमति है? मुंबई से बाहर जाने के कोई रिस्ट्रिक्शन तो नहीं वैसे मैंने सुना बेल ऑर्डर के अंदर, लेकिन इनकेस अगर कंडीशन है तो वो नहीं बाहर जा सकेंगे और नहीं जाएंगे भी। लेकिन कंडीशन है या नहीं है वो मैं अभी बता नहीं सकता, ऑर्डर जब आएगा तो मैं आपको बता सकता हूँ। ना, बैंडर कोर्ट नहीं जाएगा, यहाँ से बॉन्ड बनेगा। बॉन्ड बनकर जो है वो कैश डिपॉजिट होके बॉन्ड बनेगा, बॉन्ड बना के जेल में डिपॉजिट करना होगा। अब जो बैंड्रा कोर्ट की जो हियरिंग थी वो सिर्फ वेकेशन कोर्ट की थी, जो एमपी और एमएलएस की जो डेजिग्नेटेड कोर्ट है वो बोरीवली कोर्ट के अंदर है, तो वहाँ जाके कैश डिपॉजिट करना होता है नहीं होता है देखिए। आइदर बाय दिस इवनिंग और बाय टुमारो लेटेस्ट। किन किन केसेस में बेल कैंसिल की जाएगी इस बारे में कोर्ट ने क्या हिदायत दी है? बेल कैंसिलेशन की कंडीशन जो है वो सिर्फ इसी केस के अंदर है कि नो हैम्परिंग, नो टैम्परिंग। अगर किसी केस का हैम्परिंग या टैम्परिंग का इंस्टेंस अगर रिकॉर्ड हुआ या रिपोर्ट हुआ तो फिर उनकी बेल कैंसिल हो सकती है। भाई कंप्लेन के बुनियाद के ऊपर हम लोग तो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उनको फॉरन सिटी स्कैन के लिए लेके जाएंगे, लेकिन आज सुबह को उनके स्टाफ ने रिपोर्ट किया कि लेके जाने की तैयारी है, लेकिन आधे घंटे तक तो उनको लेकर नहीं निकले थे। शी वॉज स्टिल इन द जेल। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर। घर सर इधर आइए, घर सर।
वन मर्चेंट को आपने सुना, ये राणा दंपति के वकील हैं। उन्होंने कहा कि राणा दंपति मीडिया से बात नहीं कर सकते, इस मामले से जुड़े हुए कोई सवाल ना उनसे पूछे जाए ना वो उसको रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। साथ ही उन्होंने पूरी टर्म्स एंड कंडीशंस भी बताई। राजेश, हमारे सहयोगी लगातार वहां पर बने हुए हैं। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज़ गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर।